बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रॉनिक आइडिया। आज की हमारी वीडियो हमारे मैकेनिक भाइयों के लिए है कि अगर आपके पास कोई एलजी की, ये हमारे पास एक एलईडी आई है एलजी की, हम आपको बताते हैं। इसकी आवाज़ नहीं आ रही। अगर आपके पास कोई एलजी की या कोई भी एलईडी आती है, ये फार्मूला आप किसी भी अप्लाई कर सकते हैं। ये एलजी है, इसकी आवाज़ नहीं आ रही। तो इसको आपने कैसे चेक करना है या कैसे रिपेयर करना है, जो हम तरीके का आपको बताएंगे। अब किसी भी एलईडी पे वो आइडिया, वो तरीके का अप्लाई करके उसका फॉल्ट सही कर सकते हैं। ये देखिए, हमें सबसे पहले चेक क्या करना है। सबसे पहले आपको पता चलना होना चाहिए कि इसका आईसी कौन सा है, आवाज़ का आईसी कौन सा है, एम्पलीफायर का कौन सा है, साउंड का कौन सा है, यानी कि प्रोग्रामिंग वगैरह कौन सा है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर ही आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए, हमने ऑन किया। हम आपको बता देते हैं, ये एलजी का कार्ड है। ये देखें, ये एलजी का कार्ड है। ये इसका मेन आईसी है, ये इसका ईप्रोम आईसी है, ये है इसका साउंड वाला हिस्सा एम्पलीफायर का। ठीक है, ये स्पीकर का जैक लगा हुआ है, ये इसका साउंड वाला हिस्सा, ये इसका स्पीकर आईसी है। तो आपने चेक करना है कि इसकी ग्राम वगैरह बन रही है या नहीं बन रही। ग्राम बिल्कुल नहीं बन रही है, हम कहते हैं केवल, तो फिर इसका एम्पलीफायर आईसी ख़राब है। ग्राम चेक करने का तरीका ये है कि कोई भी मीटर लें, मल्टीमीटर ले लें। मल्टीमीटर लेते हैं, एक साइड इस पर लगाएं पिन पे, दूसरी साइड लगा के चेक करें। दूसरी साइड लगा के चेक करें, कहीं पे भी कोई ग्राम वगैरह या आ रही है आवाज़, ये कहीं भी आवाज़ नहीं आ रही। इसका मतलब क्या है कि इसका एम्पलीफायर आईसी बंद है, इसकी पीछे में फॉल्ट नहीं है। इसका एक और तरीका भी है कि इसकी आउटपुट होती है, वहाँ पे आप लगा के चेक कर सकते हैं कि वहाँ पे आवाज़, कोई भी एम्पलीफायर आप लेके वहाँ पे लगा के चेक कर सकते हैं। जो आउटपुट पिन इसकी बनी है पीसी की, हेडफोन वगैरह की, उस पर आप चेक कर सकेंगे उस पर आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर तो वहाँ आ रही है तो उसका एम्पलीफायर आईसी ख़राब है। दूसरा तरीका ये है, तो इसका एम्पलीफायर आईसी, पहला तरीका तो ये है, इसका एम्पलीफायर आईसी आप चेंज करें। ये देखें, ये इसका एम्पलीफायर, अगर आपको आईसी मिल नहीं रहा किसी भी एलईडी का, तो आपको आईसी मिल नहीं रहा, या आप कहते हैं कि ये हम चेंज नहीं कर सकते, चेंज करेंगे तो कोई और प्रॉब्लम ना हो जाए, आप रिस्क नहीं लेना चाहते, उसका एक और हल हमको बताते हैं। इस तरह ये 5 वोल्ट की किट मिलती है मार्केट से आम, ये 5 वोल्ट की किट मिल जाती है आम मार्केट से। ये लगाने का तरीका का हम बताते हैं, ये आप लगा के इसको चला सकते हैं इजीली, तरीके का हम बताते हैं। पहले बात तो ये है कि इसके ऊपर कनेक्शन देख लें। ये 5 वोल्ट के कनेक्शन है, 5 वोल्ट पे चलती है। ये देखें, ये लेफ़्ट राइट है, ये इन है इसकी, यानी कि जहाँ पे ऑडियो हमने देनी है। ये 2 स्पीकर की इसकी आउटपुट है। ये इसके सिंपल सा तरीक़ेकार है। ठीक है, ये हम लगा के आपको कैसे बताएंगे, लगा आप कैसे सकते हैं, ये हम आपको तरीक़ेकार बताते हैं। ये आपने इसके कनेक्शन करना है। ये हमने 2 तारें लगाई हैं 5 वोल्ट की। ये इसको कोई भी स्पीकर एक दफ़ा आप लेके चेक कर सकते हैं। ये इसको स्पीकर की तारें लगाएं। 5 वोल्ट आप सप्लाई से दे सकते हैं, एक्स्ट्रा कुछ चीज़ लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर फॉर एग्जाम्पल इसमें 5 वोल्ट नहीं ज़्यादा 12 वोल्ट निकल आ रहे हैं सप्लाई में, 5 वोल्ट है नहीं, तो उसका भी तरीक़ेकार है। आप 5 वोल्ट का उसमें लगा देते हैं, 705 लगा दें, 5 वोल्ट हो जाएंगे। इस पर कौन सा इतना ज़्यादा लोड होना है जैसे 705 गर्म हो गए या वो ख़राब होगा। तो दोस्तों, ये हो गए कनेक्शन इसके। अब आपने करना क्या है, इसमें चेक करना है कि इसमें कहीं पे 5 वोल्ट है या सप्लाई नहीं मिल रही। पहले देख लेते हैं इसमें 5 वोल्ट सप्लाई मिल भी रही है कि नहीं। ये इसका पावर सप्लाई का जैक है, ये इसकी सप्लाई है, ये इसका पावर सप्लाई का जैक आ रहा है। इसको चेक करते हैं कितने कितनी सप्लाई आ रही है। 12 वोल्ट है, 12, 24 वोल्ट है, 3.5 वोल्ट है। तो इसमें 5 वोल्ट नहीं आ रहा है कहीं भी। इसके पैनल के सेट पे चेक करते हैं सेंसर वाले पे, उस पर कितने वोल्ट आ रहे हैं। उस पर भी 3.5 है। तो अब करें यार, ये 3.5 पे लगाएंगे चल तो जाएगी, लेकिन वो आवाज़ सही नहीं आएगी, मज़ा नहीं आएगा आवाज़ का। अब ये करेंगे 5 वोल्ट का कोई भी 78.5 या इस तरह का ट्रांसफर ले लें। ये देखें 7805, जो आम इस्तेमाल होता है हमारे काम में, ये लगा लेते हैं हम। इसका तरीक़ेकार हम आपको बताते हैं। ये यहाँ पे लगाएं इसे,
12 वोल्ट सप्लाई से आप इसको करंट दे दें, सिंपल सा काम है ये भी। तो ये तरीक़ेकार ये नहीं है कि सिर्फ एलजी पे आप लगा सकते हैं, ये तरीक़ेकार यूज़ करके आप किसी भी एलईडी पे, कोई भी आपके पास एलईडी आती है जिसको साउंड प्रॉब्लम है, अक्सर साउंड प्रॉब्लम आ जाती है, बाहर स्पीकर वगैरह लगाता है कस्टमर, के वूफर लगाते हैं तो उससे अक्सर प्रॉब्लम आ जाती है। ये हम चेक कर लेते हैं 12 वोल्ट कौन सा है इसका। ये इसका 12 वोल्ट का पॉइंट है। और चेक करते हैं आउटपुट मिली है इसका नहीं। तो ये देखें ग्राउंड इसको इधर से ही मिल गया है बॉडी से, ये इसके 5 वोल्ट हैं, ठीक है। हम क्विक पकड़ते हैं, ये इसका ग्राउंड है, ये इसके 5 वोल्ट आ रहे हैं। तो चेक करते हैं अब इसकी ग्राम आई है नहीं है। ये देखें ये ऑन होगी ग्राम इसकी। अब हमने पॉइंट कैसे ढूंढना है, ये सबसे मेन पॉइंट है कि हमने पॉइंट कैसे ढूंढना है। मल्टीमीटर आपने लेना है, एलसीडी ऑन करके, एलसीडी ऑन है हमारे, ठीक है। ये वाला मीटर नहीं, मल्टीमीटर आपने लेना है, सुई वाला। दोनों पॉइंट उसका पकड़ें, एक में ये पकड़ें, ये ग्राम इसकी आ रही है, ठीक है। दूसरा तरीका आपने ये करना है कि आईसी के आसपास जो पॉइंट उन पर लगा के चेक करना है कहाँ पे ऑडियो आ रही है। कोई ना कोई आपका पॉइंट यहाँ पे ना मिल जाएगा। इस तरीके का ये है, मीटर से चेक करें ताकि आगे भी कोई प्रॉब्लम ना हो और आपकी किट भी ना ख़राब हो। ये हमें पॉइंट मिल गया देखें, ये देखें ये पॉइंट मिल गया इसका। तो ये देखें ये पॉइंट है इसका, ऑडियो पॉइंट, यहाँ पे आवाज़ आ रही है वो आपका पॉइंट ट्रेस हो जाएगा। ये इसका आवाज़ आ रही है। अब करना है आपने क्या है, इसके साथ कोई कैपेसिटर लगा दें, कैपेसिटर नहीं लगाना तो वैसे भी लगा दें, ये चल जाएगा। ये इसका पॉइंट है, ठीक है। ये आप तरीके का अच्छी तरह समझ लें। किसी भी एलईडी में जिसमें साउंड का आईसी ख़राब है, मेन उसका एम्पलीफायर आईसी ख़राब है, ये तरीके का अप्लाई करके आप चला सकते हैं। ये आपको तो क्या है, आप अच्छी तरह आम जो चाइना का कार्ड है उसमें तो 5 वोल्ट होते ही हैं, जिसमें 5 वोल्ट नहीं है आप ये नेटवर्क लगा के इसको चला सकते हैं। ये आपको बाकी चला के आप क्या करते हैं। और दूसरा आपने एक और काम ये करना है कि इसकी 2 साइडें हैं, इसकी 2 साइड, ये देखें ये आवाज़ आ गई है अब इसकी, ठीक है। हमने करना ये क्या है, दूसरे साइड पे जो स्पीकर लगाना है दोनों एक एक साइड पे लगाने हैं। ये इसका ऑडियो का पॉइंट है। अगर आपको दूसरा पॉइंट नहीं मिल रहा, अब दोनों को शार्ट कर दें, वॉल्यूम से कम ज़्यादा होगी आवाज़ चल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं हमारी वीडियो से आपको फ़ायदा हुआ होगा। अगर आपको अच्छी लगी हमारी वीडियो तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमारे चैनल को लाइक कर दें ताकि आने वाली हमारी कोई भी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आपको मिल जाए। अल्लाह हाफ़िज़।